सडनली एक ऐसा कोई आदि शंकराचार्य पैदा हो जाता है, रामानुजाचार्य पैदा हो जाता है कोई, तो उनके प्रभाव उनमें इतना शक्ति होता है कि हजारों लोग फॉर सेंचुरीज उनको फॉलो करते हैं। उनका स्पिरिचुअल धार्मिक उन्नति होता है, कुछ साधना में आप प्रोग्रेस करते हो, वो सोल्स साधना करते करते दे में रीच द देवता तक पहुंच जाते हैं। तो इतना पावर उनमें होता है, जैसे एक इंजन की तरह, ट्रेन के इंजन, वो एक बार आते हैं तो खींच के लेके जाते हैं पूरा एक। अब सोचिए कि आदिशंकर का अगर बर्थ नहीं होता था तो क्या होता हिस्ट्री में। बहुत सारे चेंजेस जो आज है स्पिरिचुअल, वो